25 साल 30 साल का लड़का है तो चलिए। ज्यादा उम्र में है सर। सब कटिंग काहे के लिए रखा था? खीरा थोड़े है किसको खाता है, किससे हुए? सर कल हमको सूचना मिला कि जलधर ये चुनाव लड़ा था वार्ड का। सूचना मिला कि वार्ड में हार गया। गाँव चार को दाना निकालती है, दबा के देखिए सीधा कि नहीं सीधा। हम लोग तो भाई ऐसा हो करेंगे मैं समझा सर लग सक जाएगा, हम लोग क्या करेंगे? तो बहुत इनको कहे राजेश को दे दो रस्सा और वर्दी में। कोई भी उम्र नहीं है इसका, तो बुरा आदमी है, बाल लाड़ के पका हुआ है। कल दिनांक 26/9/21 को थानाध्यक्ष तारापुर को सूचना मिली पंकज कुमार सिंह हथियार गोली के साथ गांव में घूम रहा है। उल्लेखनीय है कि पंकज कुमार सिंह की भाभी इस बार ग्राम पंचायत में वार्ड का चुनाव लड़ी थी और वो चुनाव हार गई थी। पूर्व में पंकज कुमार सिंह के पुत्र अमन कुमार सिंह की हत्या हुई थी, जिस संदर्भ में तारापुर थाना कॉन्फ्रेंस 106/20 दर्ज है। हथियार से जुड़ने की सूचना प्राप्त होने पर तारापुर थानाध्यक्ष के द्वारा तत्काल कार्रवाई की गई और उन्हें ग्राम में लेकर पकड़ा गया। उनके पास से एक देसी पिस्तौल और 3 की 4 गोली एक चार्जर में बरामद हुआ है। उनके विरुद्ध आंतरिक की धारा के तहत 5 दर्ज कर कार्रवाई की जा रही है। कहाँ से गिरफ्तारी हुई है सर? परवाड़ा गाँव से गिरफ्तारी हुई है।